इस गाड़ी की हैंड ब्रेक फोर्ड वैगन जो होती है, थोड़ा बहुत काम है वह गैस वेल्डिंग का। अब इनका एक अलमिया ये है कि जो गैस वेल्डिंग वाला होता है उसको सिगरेट ना चाहते हुए पीनी पड़ जाती है, क्योंकि सिगरेट की वजह से उसका काम चलता रहता है। दूसरे लफ्ज़ों में सिगरेट की जो कंपनियां हैं उनको गैस वेल्डिंग वालों से रब्ता करना चाहिए, क्योंकि इनकी मजबूरी है सिगरेट जलाए रखना, क्योंकि उनको बार बार शोले की ज़रूरत पड़ती है, तो गैस लाइटर से या माचिस से जलाना पड़ रहा है, तो सिगरेट पीते पीते दरमियान में ये उससे यूज़ कर लेते हैं। अब आप इसको फ़ायदा समझें या नुकसान, लेकिन ये है।